वेलकम टू द टेक्नो विचार। दोस्तों, टेक्नो विचार में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग अनबॉक्सिंग करेंगे स्टोराइट सेकंड बे HDD SSD हार्ड डिस्क कैडी की। दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये है स्टोराइट का सेकंड बे HDD SSD हार्ड डिस्क कैडी, और इसके नाम से पता चल रहा होगा आप लोगों को कि हम लोग इसमें हार्ड डिस्क ड्राइव या SSD लगा सकते हैं। अब ये आप लोगों को देखने से पता चल गया होगा कि ये एक CD ड्राइव की शेप का है जो हम लोगों का लैपटॉप में फिक्स होता है। इसका मैन्युफैक्चरर है SciTechIT.com एंड ऑर्गेनाइजेशन का नाम है SciTechIT प्राइवेट लिमिटेड। मैंने ये ऑर्डर किया है अमेज़ॉन से। अमेज़ॉन पे आप लोगों को ये मिल जाएगा। मैंने ये इसलिए मंगवाया क्योंकि मेरे लैपटॉप की स्पीड काफ़ी स्लो है एंड अभी आपने अगर मेरे प्रीवियस वीडियो में देखा हो और नहीं तो मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि मैंने अभी हाल ही में सैमसंग की SSD ऑर्डर करी है। और ये मैंने ऑर्डर इसलिए करी है क्योंकि मेरे लैपटॉप की स्पीड जो है वो काफ़ी स्लो हो गई है, तो मैं अपने लैपटॉप में SSD अपग्रेड करना चाहता हूँ। मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ और दिखाता हूँ ये SSD इसमें कैसे फिक्स होती है, और मैं होपफुली अपने नेक्स्ट वीडियो में अपने लैपटॉप में इसे इंस्टॉल करके भी आप लोगों को दिखाऊँगा। तो तब तक मैं ये SSD को साइड में रख देता हूँ। आई होप ये पैकेजिंग शायद ऐसे ही खुल जाएगी जैसे कि वैसा सील्ड होती है यूजुअली ये पैकिंग। मेरे को भी छूने से पता चल गया कि ये ऐसा इतनी कोई हार्ड सील है नहीं इसकी। तो ये प्रोडक्ट है। इसके अंदर ये एक छोटा सा स्क्रू ड्राइवर आपको मिलता है साथ में, और इसे फिक्स करने के लिए शायद, मतलब ऐसे आप कह सकते हैं कि कॉम्प्लीमेंट्री है। अब मैं अगर इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ तो हाथ में पकड़ने से कोई बहुत सॉलिड बिल्ड क्वालिटी लग नहीं रही है, बट ऑल्दो इसने कौन से पत्थर ढोने। इन्होंने मेंशन किया हुआ है कि ये यूनिवर्सल CD बे है, तो आई होप कि सब CD बेस का जो साइज़ है वो सिमिलर ही होता होगा। इसमें इसके बारे में लिखा है फ्रेगाइल है, डू नॉट ड्रॉप, डू नॉट पुश कवर, क्योंकि ऑब्वियसली काफ़ी लाइट क्वालिटी का है। अवॉइड कॉन्टैक्ट विद मैग्नेट। इंस्टॉलेशन मेथड इसमें दिया हुआ है कि किस तरीके से आपको इंस्टॉल करना है। को इसमें तो मैं आपका करके दिखा रहा हूँ कि SSD कैसे फिक्स होगी, मतलब स्लॉट बिल्कुल साइज़ का है या नहीं है। तो दोस्तों, ये है सैमसंग की SSD भी, और अब मैं इसे इसमें इंस्टॉल करके आपको दिखाता हूँ। ये इसमें SSD इंस्टॉल हो गई। तो दोस्तों, ये था स्टोराइट का CD बे। थैंक फॉर वॉचिंग, हैव अ ग्रेट डे, बाय बाय।